हेलो गुड इवनिंग फ्रेंड्स। सो वंस अगेन आई वुड बी रिवाइजिंग द सेम प्रोसीजर। हाउ आर यू डूइंग? हाउ द कैट प्रिपरेशन इज गोइंग ऑन? ओके, इज इट ओके नाउ? इट इज ऑलमोस्ट द काउंटडाउन इज ऑन द क्लोज वर्जन बिकॉज टुडे इट इज 15th of November। सो जस्ट 10 दिन रह गए, तो आपके प्रिपरेशन अब मैक्सिमम लेवल पे ही होनी चाहिए। सो आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस यू, और यू मस्ट बी नोइंग मी, आई हैव अभिजीत फंसलकर। आई हैव कंडक्टेड मोर देन थाउजेंड्स ऑफ आवर्स ऑफ कैट ट्रेनिंग सेशंस। आई हैव ट्रेंड मोर देन मेनी थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स फॉर कैट। And I have been in this field for more than 10 years. Many of my students have scored 99 plus percentile and have got admission in B school. So here, how to join with us, those who are planning for next year. So Unacademy Learning App, this particular software you have to download on your mobile and you have to straightway connect with us. Now, why CAT? That is the basic question, because I always recommend any student who wants to appear for any competitive exam, I suggest him on the first round CAT itself. Now why CAT? Because you will find CAT is on the top of the table of many competitive exams. जैसे आप CAT के लिए बहुत सारा preparations कर देते हो तो almost more than 8 to 10 exams आपका 90% से ज्यादा preparations उसमें हो जाता है। That is the most important part, and those exams are like SNAP, CET, ZAT, NMAT, CMAT, GMAT, JRE, banks, LIC, railway, and many more. So, हमेशा आपका backup plan तैयार होना चाहिए, because अगर CAT first attempt में निकल गया तो उससे better तो कोई चीज हो ही नहीं सकती। लेकिन वो अगर नहीं होता है, तो आपका backup plan हमेशा तैयार होना चाहिए। Please remember these words. And that's why I always focus on these other exams as well. Now here we provide 30 plus hours of live sessions every day, structured courses in English and Hindi, more than 40 plus top educators from all over India, and we publish new courses every month. लेकिन उसके लिए एक छोटा सा subscription का जो procedure है वो आपको यहाँ निभाना होगा, but that you will find how attractive it is and how economical it is. Those who are planning for 12 months, they have to just pay 17,500, and those who are planning for 24 months, उनके लिए है सिर्फ 17,000, एक साल के लिए 17,500, दो साल के लिए 21,000. Plus, if you refer to my this code, referral code, तो आपको जो भी आप select करोगे उसपे 10% का discount मिलेगा. So here less 1750, so net it comes out to be 15,750. Here 2100 will be less, so net it is 18,900. Now they definitely will appreciate, it is very economical and attractive. And it is the figures displayed over here inclusive of GST, वो तो mandatory है. Now CAT 20 is almost knocking on the door. उसके लिए क्या strategy अपनानी है वो मैंने बहुत सारे lectures में बताया है, मैं फिर से बताने की कोशिश करता हूँ. This is the authentic record for last 3 years of DILR. DILR में 32 questions होते हैं. Each question carries 3 marks. So for every correct answer, you get 3 marks. For every wrong answer, 1 mark is deducted. Okay? Now, please remember, ये जो competitive exams होती है, वो college exams से बिल्कुल हटके होती है. In college exams, we solve all the questions. लेकिन यहाँ सारे questions chase करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है. You can just look at the data. If a student gets a score of 24, his percentile is 90. Nowadays the percentile is calculated. ये सबसे important factor है.
सो फॉर विच ही हैज टू सॉल्व ओनली 8 क्वेश्चंस. अब आप ही लोग बताइए, 32 में से 8 इजीली सॉल्व हो सकते हैं. इस साल यहाँ थोड़ा फर्क पड़ने वाला है, उसकी तरफ भी आता हूँ. नेक्स्ट लॉट इज 35 इज द स्कोर, परसेंटाइल इज 95, सो वन हैज टू सॉल्व ओनली 12 क्वेश्चंस. एंड थर्ड स्लॉट, ये हमेशा मेरा टारगेट रहता है फॉर एवरी स्टूडेंट, फॉर विच ही हैज टू सॉल्व 16 क्वेश्चंस, सो दैट परसेंटाइल इज 99. सो 32 में से 16 क्वेश्चंस आपको मैक्सिमम एक्यूरेसी के साथ सॉल्व करने हैं. नाउ दिस ईयर बिकॉज ऑफ कोविड पैंडेमिक द कैट टाइमिंग हैज बीन रिड्यूस डाउन एज ऑल ऑफ यू आर अवेयर ऑफ इट. तो इसमें आपको स्ट्रैटेजी वही रखनी है कि यू हैव टू सॉल्व 50% क्वेश्चंस, मीन्स क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चंस वुड बी लाइकली 20 to 22. तो 10 या 12 क्वेश्चंस ही आपको अटेम्प्ट करने हैं. सो दैट बट इट शुड बी विथ मैक्सिमम एक्यूरेसी, ये प्लीज ध्यान में रखना. तो आपका टारगेट डेफिनेटली अचीव हो सकता है एंड यू विल बी द विनर. अब ये स्ट्रेटेजी के बाद एक हम अच्छे कुछ प्रॉब्लम्स के बारे में डिस्कस करते हैं. ये जो कुछ प्रॉब्लम्स होते हैं वो है तो डीआई में, लेकिन कई बार उसमें लॉजिक भी इन्वॉल्व होता है. दैट इज द इंटरेस्टिंग पार्ट. डेटा इस प्रकार है, देर आर 5 स्टूडेंट्स ए बी के एस वी. व्हेन आस्क्ड अबाउट देयर मार्क्स इन एग्जाम दे रिप्लाइड एज ए सेज, ए का नरेशन है, बी के एंड आई टुगेदर स्कोर्ड 135 मार्क्स. सिमिलरली बी सेज के एस एंड आई टुगेदर स्कोर्ड 137 मार्क्स. तो ये इस प्रकार 5 लोगों के नरेशन है. That you can just look at it. इन 5 narrations से आपको क्या मिलता है? You get the actual 5 equations. This is the most important part. ये कहने में या दिखने में तो है 5 लोगों के narrations, लेकिन वहां से actually आपको 5 equations मिल जाते हैं. This is the most important part. अब यहां आ गया real logic. अब यहां क्या होगा कि अकॉर्डिंगली वो इक्वेशंस बनेंगे. इक्वेशंस इस प्रकार होंगे, बी के एंड ए, ए हिमसेल्फ इज देयर. ओके, सो ये टोटल बनती है 135, राइट. सिमिलरली के एस एंड बी, ये टोटल है 137. देन एस वी एंड के, एस वी एंड के, ये टोटल बनती है 132. देन वी ए एस, वी ए आई मीन्स वो जो नरेश कर रहा है उसका, ये टोटल है 138. एंड देन ए बी एंड वी, ये टोटल है 133. अब आप बताइए ये इक्वेशंस किस प्रकार आप सॉल्व करोगे, क्योंकि टारगेट देखो क्या है. टारगेट है फाइंड द इंडिविजुअल्स मार्क्स, मीन्स ए बी के एस वी, इन 5 लोगों के हमें मार्क्स निकालने हैं. नाउ व्हेन यू विल पुट द डेटा इन दिस मैनर, करस्पॉन्डिंग यू विल फाइंड एल एच एस और आर एच एस आपके बन गए. सो इफ यू एड दिस, इसे अगर आप एड करते हो, एक 675, और यहां अगर आप ऐड करते हो तो यहां क्या मिलेगा, यू विल फाइंड ए हैज ऑकर्ड थ्राइस, बी हैज ऑकर्ड थ्राइस. सो ईच वेरिएबल इज ऑकरिंग 3 times. ये इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है. ए बी के एस एंड बी इज इक्वल टू 675. तो यहां आपको इक्वेशन आपका बन जाता है ए बी के एस वी इज इक्वल टू 225, करेक्ट. ये बेसिक इक्वेशन बन गया. अब यहां से और क्या कैसे बन सकता है, जस्ट देख लो. अब ये जो इक्वेशन है ना, तो आप यहां से सब्ट्रैक्ट कर लो ए बी के विच इज 135, तो ये यहां से सब्ट्रैक्ट कर लो
सब्ट्रैक्ट करने से आपको क्या मिलेगा, सम ऑफ एस एंड वी इज 90। अब ये जो वैल्यू है वो आप एस एंड वी की यहां सब्स्टिट्यूट कर दो या यहां सब्स्टिट्यूट कर दो तो आपको ए और के की वैल्यूज मिल जाती है, इजंट इट। देखिए यहां आपने 90 सब्स्टिट्यूट किया तो के की वैल्यू यहां आपको मिलेगी 42। एस प्लस वी इज 90, एस प्लस वी इंडिविजुअल क्या है वो भी देखते हैं, लेकिन तब तक आपको के और ए की वैल्यूज मिल जाएगी। तो यहां ए की वैल्यू आपको मिलेगी ये 90 मीन्स वो होगी 48, करेक्ट है। अब ये ए और के की वैल्यू आप यहां सब्स्टिट्यूट कर दो, ए और के कितना आ रहा है, ये भी 90 आ रहा है। सो ये 90 ये वैल्यू अगर आपने यहां सब्स्टिट्यूट कर दी तो आपको बी मिलेगा 45, करेक्ट। अब आप के और बी की वैल्यू यहां सब्स्टिट्यूट कर दो, के और बी ये है 87, 87 मीन्स ये हो गया एस 50, करेक्ट। और अब लास्ट में एस मिल गया 50 तो वी मिल गया, सो वी इज 40। गॉट इट, सारे वैल्यूज मिल गए। तो ऐसे जो इक्वेशंस होते हैं ना, ये ऐसे इक्वेशंस में हमेशा द कंसेप्ट द लॉजिक इज दैट यू एड द रिस्पेक्टिव LHS एंड RHS, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। आपने सो ऑन LHS यू विल सी दैट सर्टन मीन्स वो जो वेरिएबल्स है दे आर ऑकरिंग और रिपीटिंग फॉर सर्टन नंबर ऑफ टाइम्स, एंड ऑन RHS यू आर गेटिंग अ फाइनल न्यूमेरिकल टोटल न्यूमेरिकल वैल्यू। सो वहां से आपका एक फाइनल इक्वेशन बन जाता है और फिर हर एक इक्वेशन आप रोटेशन में उसमें ऐड कर लो या सब्स्टिट्यूट कर लो या सब्ट्रैक्ट कर लो, सो अकॉर्डिंगली आपको दो वेरिएबल्स की टोटल मिलेगी। तो वो हर एक रोटेशन में किसी भी इक्वेशन में आपने अप्लाई किया तो सारी वैल्यूज मिल जाती है। अब ये लेआउट ही इंपॉर्टेंट है, इसके क्वेश्चंस क्या कितने आसान होंगे आप देख सकते हो। ओके, इज इट क्लियर। सो ये आप इस टाइप के ये लॉजिक समझ में आ गया तो नाउ ट्राई टू सॉल्व दिस पर्टिकुलर एक्सरसाइज, ये एक बहुत ही अच्छा एक्सरसाइज है। ऑलमोस्ट ये जो अभी जो हमने डिस्कस किया ना उसी का ही ये एक्सटेंडेड वर्जन है आप कह सकते हो। There are 5 persons PQRST whose weights when taken 3 persons at a time randomly are, तो ये कुछ उन्होंने फिगर्स दिए हैं 125, 127, 28 एंड सो ऑन। टोटल 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 10 रीडिंग्स है। अब ये 10 रीडिंग्स कहां से आ गए, जस्ट सिंपल लॉजिक, पांच में से तीन को आपको सिलेक्ट करना है तो 5C3 द आंसर इज 10। सो यहां आप देख सकते हो ये थोड़ा क्वांट का भी रेफरेंस आ गया, क्वांट का जो परमिटेशन कॉम्बिनेशन है ना उसमें से ये एक छोटा सा हिस्सा है 5C3। सो पांच में से तीन लोग आपने एट ए टाइम सिलेक्ट किए, ठीक है। अब और कंडीशंस क्या है देखो, अब यहां भी हमें सारे लोगों के इंडिविजुअल वेट्स निकालने हैं, दैट इज द लॉजिक, दैट इज द क्वेश्चन और दैट इज द टास्क। एवरीबॉडीज वेट इज इन इंटीजर्स, ओके, ये सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन है। द डिफरेंस बिटवीन द वेट्स ऑफ RST एंड PQS इज 16। यहां हमने अगर इन रीडिंग्स को रखा 125, 127, 128, 132, 133, 135, दोबारा आ रहे 136, 138, 143, इसको तो ऐड करना ही पड़ेगा एज वी डिस्कस्ड इन द प्रीवियस क्वेश्चन।
तो ये तो बनेगी RHS, करेक्ट। ये टोटल क्या आ रही है वो भी पहले कैलकुलेट करते हैं। You also calculate simultaneously. देखो क्या आंसर बनता है। कैलकुलेशन गलत नहीं जाने चाहिए, हमेशा ये ध्यान में रखना। कई बार वो कंसेप्ट समझने में थोड़ी सी डिफिकल्टी हो सकती है, बट कैलकुलेशंस नो वे, आप अपने कैलकुलेशंस पे बहुत ही फोकस करना चाहिए, क्योंकि कैलकुलेशंस आपके हाथ में होते हैं, वो गलत नहीं जाने देना। अब सबसे ये जो कंडीशन है वो कहाँ फिट होगी, वो फिट होगी यहाँ। ये रीडिंग है पी क्यू और एस का, और ये रीडिंग है आर एस टी का। Got it? Because they have given the difference between the weights of RST and PQS is 16 kg. No two persons are of same weight. सारे सबके लोग वेट्स डिस्टिंक्ट है। T is the heaviest. Okay. So इनका रैंकिंग भी आपको निकालना है। वो क्वेश्चन में उन्होंने दिया था, एक्चुअली क्वेश्चंस फिर से वहां मैंने ज्यादा सिलेक्ट नहीं किए कि हु इज द थर्ड रैंकर, थर्ड हीवीएस्ट, ये क्वेश्चन था। सो फाइंड द वेट्स ऑफ ऑल। अब इस डेटा से आप शुरुआत कैसे करोगे? सबसे पहले अब इसका एक लॉजिक आपको बता देता हूं। सपोज यू सिलेक्ट द नंबर्स, से 1, 2, 3, 4, 5 आर द नंबर्स, ओके। इसमें से मैक्सिमम टोटल किसकी होगी? तो मैक्सिमम टोटल होगी 5, 4, 3 की, राइट। कितनी है वो छोड़ दो, मैक्सिमम। लोएस्ट टोटल किसकी होगी? 1, 2, 3 की होगी, लोएस्ट 3 की। सेकंड लोएस्ट कौन होगा? सेकंड लोएस्ट होगा ये। यहां सेकंड हाईएस्ट कौन होगा? 5, 4, 2, करेक्ट। अब यहां देखिए, ये है हाईएस्ट टोटल। अब इसका मतलब है आरएसटी ये टॉप थ्री लोग हैं, तो रैंकिंग में वही होने चाहिए टॉप थ्री में, तभी वो सबसे मैक्सिमम टोटल बनती है इसी लॉजिक के सहारे, करेक्ट। सेकंड लोएस्ट पे टोटल है 1, 2, 3 की, और सेकंड लोएस्ट पे है 1, 2, 4। अब यहां और यहां कॉमन कौन है, और वो कॉमन यहां क्या कनेक्ट कर रहा है, किसे कनेक्ट कर रहा है? सेकंड हाईएस्ट को। दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉजिक। सो यहां आप देख सकते हो, इसमें एस कॉमन है, इसमें भी एस कॉमन है, तो एस शुड बी द सेकंड हेवीएस्ट। दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, ओके। एक बार फिर से बता देता हूं, यू जस्ट सिलेक्ट द 5 कॉन्जिक्यूटिव नेचुरल नंबर्स, 1, 2, 3, 4, 5। इसमें सबसे मैक्सिमम टोटल किसकी बनती है? तो 5, 4, 3, जो टॉप थ्री या तीन लार्जेस्ट नंबर से, सबसे लार्जेस्ट, सेकंड लार्जेस्ट, थर्ड लार्जेस्ट। सबसे लोएस्ट टोटल किसकी बनती है? 1, 2, 3 की बनती है। सेकंड हाईएस्ट टोटल किसकी बनेगी? 5, 4, 2 की बनेगी। सेकंड लोएस्ट टोटल किसकी बनेगी? 1, 2, 4 की बनेगी। अब यहां आप कंपेयर कर लो, हमारा टारगेट क्या है, ये हाईएस्ट टोटल और ये सेकंड लोएस्ट टोटल, इसे कंपेयर कर लो 5, 4, 3 और 1, 2, 4 को। अब इसमें कॉमन कौन है? कॉमन है 4। वो 4 कहां आता है? यहां सेकंड हाईएस्ट क्रम पे आता है, सेकंड हाईएस्ट। सिमिलरली यहां आप देख सकते हो, एस इन दोनों में कॉमन है, सो एस शुड बी द सेकंड हाईएस्ट, R will be the third highest. Okay, is it clear? अब यहां ये जो टोटल बनती है वो बनती है टॉप के, बॉटम के तीन लोगों के। बॉटम में कौन है? अब ये TSR का रैंकिंग तो फिक्स हो गया। यहां एक छोटा सा ट्विस्ट आ रहा है कि इनमें से कौन नंबर 4 है और कौन नंबर 5 है, ये पता नहीं चला है। लेकिन एक बात तो डेफिनेट है कि नंबर 4 और 5 पे डेफिनेटली इट इज गोइंग टू बी पी एंड क्यू इन एनी ऑर्डर।
ये सबसे इम्पोर्टेंट है. ओके, उनका क्रम क्या है? मीन्स नंबर चार पे कौन है, वो पी भी हो सकता है या क्यू भी हो सकता है. नंबर पांच पे कौन है, क्यू भी हो सकता है, पी भी हो सकता है. ये डेफिनेट नहीं हो रहा है, बट एट एनी कंडीशन पी एंड क्यू आर ऑक्यूपाइंग स्लॉट फोर एंड फाइव, बट इन विच ऑर्डर दैट वी डोंट. सो वहां एक तरह का स्वैपिंग होगा क्रमवार क्रमवाइज. सो लेकिन एक बात पक्की है कि टॉप के तीन लोगों का तो हेवी रैंकिंग के हिसाब से वो श्योर है. टी इज द हेवीएस्ट, ये उन्होंने दिया है. और यहां एक लॉजिक अप्लाई करने से हमें ये मिल गया कि ए सी इज सेकेंड हेवीएस्ट एंड आर इज थर्ड हेवीएस्ट. बट अबाउट पी एंड क्यू एक बात श्योर है कि दे आर एट नंबर फोर एंड फाइव, बट इन विच ऑर्डर दैट वी डोंट नो. ओके, दिस इज द लॉजिक. सो क्वेश्चन ये था कि हु इज द थर्ड हेवीएस्ट, तो वो आंसर बन जाता है आर. अब ये बताइए इनकी इंडिविजुअल वैल्यूज कैसे मिलेगी. अब उसके लिए क्या लॉजिक अप्लाई करना होगा इंडिविजुअल वैल्यूज के लिए. अब यहां ये जो इक्वेशन है ये प्रीवियस क्वेश्चन से अगर आपने कंपेयर किया है तो ये बन गया हमारा आरएचएस. करेक्ट, आरएचएस बन गया. अब एलएचएस में क्या होगा? एलएचएस में ये जो क्रम है ना पीक्यूआरएसटी का, उसे हम डिफाइन करेंगे. वो क्रम होगा पीक्यूआर, पीक्यूएस, पीक्यूटी. PQR, PQS, PQT, then PRS, PRT and PST. एट अ टाइम आप इन प्रकार लोगों को सिलेक्ट कर रहे हो. देन QRS, QRT, QST and RST. So now this will be our LHS. Just compare with the previous question. Previous question में जो हमने जो एक logic apply किया था, sorry, यहां देखिए, यहां जो हमने logic apply किया था वही logic अब हम यहां apply कर रहे हैं. Getting it? So, इसे अगर आप एड करते हो तो यू विल गेट ईच नाउ वेरिएबल इज ऑकरिंग सिक्स टाइम्स. ओके, सो इट विल बी सिक्स टाइम्स पी क्यू आर एस टी और इसकी टोटल बन गई है 1332. मीन्स पी क्यू आर एस टी ये जो आएगा ये होगा 222. राइट, अब आपका काम आसान हो गया. अब सिर्फ एक इक्वेशन के लिए क्या करना है, यहां ये जो सेकंड हाईएस्ट हमें लेना है ना, ये सेकंड हाईएस्ट ये 542, तो यहां कौन होगा सेकंड हाईएस्ट में? यहां तो एस और टी तो होंगे, यहां इट इज इधर पी और क्यू. इसमें किसी को भी एज्यूम कर लो, यू कैन टेक इट एज पी. लेट पी बी एट नंबर फोर. मीन्स वो जस्ट वैल्यूज निकालने के लिए, वैल्यूज आ गए कि अपना टारगेट हो गया, इसमें से कोई भी हो सकता है. ओके, अब ये क्या होगा, सपोज लेट इट बी पी, पी को एज्यूम करते हैं. पी क्यू आर एस टी में से ये पी क्यू आर को सब्ट्रैक्ट करते हैं. करेक्ट, पी क्यू आर को सब्ट्रैक्ट किया 127, तो यहां क्या मिलेगा हमें, एस प्लस टी विल बी, नहीं ये कौन है, सॉरी PQS है, PQS. तो यहां हमें R एंड T मिलेगा, या ये इस प्रकार भी कर सकते हो. ओके, डजंट मैटर. सी हमें क्या करना है, किसी को भी ले सकते हो, उसमें कोई ये नहीं. जस्ट सी इसमें आपको क्या करना है, कौन सा भी इक्वेशन ले लो. अगर हम यहां ये पी क्यू आर को लेते हैं ना, पी क्यू आर इज 125, राइट, तो
तो यहाँ हमें मिलेगा 97 एस प्लस टी। यहाँ हमने पी को एज्यूम किया है। पी क्यू आर तो वो होगा 125, ठीक है। तो एस प्लस टी मिलेगा 97। अब एस प्लस टी यहां सब्स्टिट्यूट कर दो, 97 मींस यहां जो भी होगा उसकी वैल्यू है 41, ठीक है। अब यहां अगर आपने 127 कर दिया पी क्यू एस, एस का वजन तो आर से 2 केजी से ज्यादा होगा, एस प्लस टी, एस प्लस टी और कहाँ है, यहाँ है, तो यहाँ क्या होगा 46, आर का वजन 46 से, आर से एस का वजन एक ज्यादा है, 2 से ज्यादा है, करेक्ट। और कौन सा इक्वेशन आप डालना चाहते हो, ये देखो, ये आर एस टी, आर एस टी अगर यहाँ सब्स्टिट्यूट किया, आर एस टी 143 मीन्स 79 मीन्स पी प्लस क्यू ये मिलेगा हमें 79, दैट इज ये होगा 38, और इन सब की टोटल अगर आपने सब्ट्रैक्ट कर दी तो ये टी मिलेगा 49। करेक्ट। सो हियर अगेन यू विल फाइंड क्वेश्चंस में कैलकुलेशंस वेयर इन्वॉल्व, क्वेश्चन वॉज आस्क्ड इन डीआई, लेकिन इसमें फिर से पूरी तरह से लॉजिक इन्वॉल्व है। ये डीआई के कुछ क्वेश्चंस लॉजिक के बिना हो ही नहीं सकते, दैट इज द इम्पॉर्टेंट वन, दिस इज अगेन कॉल्ड एज मीन्स वो कई बार हम कहते हैं इट इज लॉजिकल बेस्ड डीआर। सो यू कैनॉट डिफरेंशिएट डीआई एंड एलआर, डीआई के वो जो ग्राफ्स वगैरह होते हैं वो छोड़ दो, लेकिन वहां भी कई बार आपको लॉजिक अप्लाई ही करना पड़ता है। ओके, फाउंड इंटरेस्टिंग। सो ये ऐसे क्वेश्चंस के, हाँ अब यहाँ क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में मैंने एक ही क्वेश्चन सिलेक्ट किया था और वो भी ऑप्शंस को देखते हुए। सो आप देख सकते हो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द वेट्स ऑफ क्यू एंड एस, क्यू एंड एस, एस का वेट तो पक्का पता है इट इज गोइंग टू बी 48, लेकिन क्यू का वेट क्या है, वो 41 भी हो सकता है, 38 भी हो सकता है। सो अगेन यूनिक आंसर इज नॉट पॉसिबल, सो इट कुड बी 7 भी हो सकता है, 10 भी हो सकता है, दैट्स वाई इट गोज फॉर ईदर ए और बी, क्योंकि पी और क्यू का रैंकिंग क्या है इसका पता नहीं चल रहा है। दैट इज द मोस्ट ट्रिकी पार्ट, ये जहां स्वैपिंग आता है ना वहां आपको उसका हिंट ऑप्शन से मिल जाता है, ये हमेशा इंपॉर्टेंट होता है, प्लीज ऑलवेज कीप एन आई ऑन ऑप्शंस। सो ये ऐसे कुछ इंटरेस्टिंग एग्जांपल्स आपको डेफिनेटली डीआई और एलआर के अंदर मिल सकते हैं, मीन्स क्वेश्चन डीआई का है या एलआर का है वो एनालाइज नहीं होगा, छोड़ दो हमें उससे कुछ लेना देना है नहीं, बट एट एनी कॉस्ट इट इज गोइंग टू अपियर इन सेकंड सेक्शन, ये बात तो पक्की है। ओके, सो यू कैन प्रिपेयर अकॉर्डिंगली। बहुत सारे वर्ल्ड प्रॉब्लम्स ऐसे होते हैं जिनको ये डिसाइड करना कठिन होता है कि वो डीआई का है या एलआर का है,
मीन्स वो दिखता तो है डीआई का क्योंकि कैलकुलेशंस भी होते हैं उसमें, लेकिन उसमें कई बार पूरी तरह से लॉजिक भी इन्वॉल्व होता है। ओके सो ये अच्छे क्वेश्चन के साथ अब यहाँ हम कंक्लूड करेंगे। सो अगेन विश यू ऑल अ वेरी हैप्पी प्रॉस्परस बट सेफ दिवाली। ओके शैल वी कंक्लूड? सो थैंक यू।